अल्लाह तो बड़ा करीम है, राजी हो जाता है। असल तो बंदे का राजी होना है, जो राजी होता ही नहीं। एक चीज दे दो तो एक और मांगता है, एक डिमांड पूरी करो तो एक और डिमांड कर देता है। ये बंदा अगर उस मकाम पे पहुंच जाए कि ये राजी हो जाए अपने रब से और ये कहे कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरे मालिक ने जहां मुझे रखा है कमाल हो गया, अगर ये राजी हो जाए फिर अल्लाह ताला इससे सुकून भी देता है, इत्मीनान भी देता है, यकीन कामिल की दौलत भी मिलती है, इस्तकामत भी मिलती है, सजदे का ज़ौक़ भी मिलता है, इबादत का नूर भी मिलता है, हुकूकुल इबाद अदा करने में आसानी भी होती है, फकीरी में बादशाही भी होती है।